नमस्कार गाइस, स्वागत है फिर से एक नए वीडियो में। तो जो सीआईएसएफ हेड कांस्टेबल मिनिस्टर का जो कि अभी रिजल्ट आया था, फाइनल रिजल्ट आया था। तो उसका जो कि स्किल टेस्ट के लिए, टाइपिंग टेस्ट के लिए भी इसका एडमिट कार्ड आ चुका है। चलिए बताता हूँ कि आप इसका एडमिट कार्ड कैसे डाउनलोड कर सकते हैं टाइपिंग टेस्ट का। दोस्तों जैसे ही बता दूँ, जो सीआईएसएफ का हेड कांस्टेबल मिनिस्टर जो कि ये फॉर्म है ना, ये 2019 वाला ही फॉर्म है। जो कि इसका 2019 वाला ये फॉर्म है। तो इसका जो कि इस टाइम पे अब इसका हो रहा है प्रोसेसिंग, जो कि काफ़ी 2019 से अब जाके 2023 में इसका रिजल्ट, इसका एग्ज़ाम लिया गया, तब जाके इसका प्रोसेसिंग हो रहा है। 2019 में इसका जो कि ये फिजिकल हो चुका था। तो जिन जो बच्चों ने फिजिकल क्लियर कर लिया था, इसका जो कि इस टाइम अब प्रोसेसिंग चल रहा है। तो चलिए बताता हूँ कि आप इसका टाइपिंग टेस्ट का एडमिट कार्ड कैसे डाउनलोड कर सकते हैं। तो सिंपली आपको गूगल पे आना है और यहाँ पे आके आपको सर्च करना है सरकारी नेटवर्क। ठीक है, तो ऐसे तो बहुत सारे वेबसाइट्स हैं, तो मैं इसको रिकमेंडेड कर रहा हूँ आपको। सिंपली आपको इस वाले वेबसाइट पे आपको यहाँ पे आना है और इस पे आपको सिंपली टैप कर देना है। तो यहाँ से इसका एक नया पेज आपके सामने ओपन हो रहा है। ठीक है, तो आपको हल्का सा स्क्रॉल करना है। स्क्रॉल करके आपको यहाँ पे शो हो रहा होगा। ठीक, सिंपली को मैं यहाँ से दिखा दूँ, ये यहाँ से। ठीक है, ठीक, आपको इस पर टैप कर देना है। तो जैसे यहाँ से टैप करेंगे, आपको नीचे स्क्रॉल करना है, हल्का से स्क्रॉल करना है। स्क्रॉल करने के बाद आप इस वाले सेक्शन पे आप यहाँ से देख सकते हैं। ठीक है, तो देख सकते हैं यहाँ पे, जैसे कि इसका 2019 में फॉर्म स्टार्ट किया गया था, जो कि इसका पीएचडी 2022 में लिया गया, न्यू पीएचडी डेट। ठीक है, तो ऐसे ही इसका जो कि एग्ज़ाम अब आप देख सकते हैं, इसका जो कि एग्ज़ाम 24 जुलाई 2023 में लिया गया। ठीक है, फिर इसके बाद टाइपिंग टेस्ट दोस्तों, टाइपिंग टेस्ट का जो कि इसका डेट भी अनाउंसमेंट कर दिया गया। देख सकते हैं, जो कि ये 14 फरवरी से सॉरी 4 फरवरी से सॉरी 4 जनवरी से इसका फॉर्म जो कि यहाँ से शुरू हो जाएगा। तो सिंपली यहाँ से मैं क्लिक करता हूँ। ठीक है, तो क्लिक करने के बाद आपको इस पर टैप करता हूँ। तो ये जो कि इसका कि स्किल टेस्ट का जो कि नोटिफिकेशन आया हुआ है, जो कि द स्किल टेस्ट टाइपिंग टेस्ट फॉर द पोस्ट ऑफ हेड कांस्टेबल मिनिस्टर 2019 इज टेंटिवली शेड्यूल ऑफ 4 फरवरी। तो देख सकते हैं यहाँ पे लिखा हुआ है 4 फरवरी को जो कि ये इसका लिया जाएगा। ठीक है, कैंडिडेट एडवाइज टू ऑलवेज विजिट द सीआईएसएफ वेबसाइट फॉर रेगुलर फर्दर अपडेट्स। ठीक है, तो ये एक नया अपडेट है। तो जो कि इसका जैसे कि इसका स्किल टेस्ट का जो कि एडमिट कार्ड आपको 30 तारीख को देखने को आपको मिल जाएगा। ठीक है, 4-5 दिन पहले आता है। 30 तारीख को आप, और इसके आपको ऑफिशियली वेबसाइट पे आपको जा के आपको वहाँ विजिट करके आपको इसके बारे में पता करते रहना चाहिए। तो उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद आएगा। वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। इसको आपको स्क्रीनशॉट मारना तो स्क्रीनशॉट भी मार सकते हैं। चलता हूँ, जय हिंद, वंदे मातरम।